वैज्ञानिक भी ये राज जानकर हैरान है कि इस बार सर्दी में कोई बीमारी नहीं होने वाला, क्योंकि आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं वो नुस्खा जो आपके दादा दादी इस्तेमाल करते थे। छाती में जमा बलगम, सूखी खांसी, गले में दर्द सिर्फ एक दिन में खत्म होगा। सबसे पहले आपको लेना है थोड़ी सी अदरक, फिर एक टुकड़ा दालचीनी, एक इलायची, 3 से 4 लौंग और थोड़ी सी काली मिर्च डालकर अच्छे से पीस लेना है। फिर पानी में थोड़ा धनिया डालकर एक टुकड़ा गुड़ लेना है और मिक्स करके जो बनाया था वो डालकर अच्छे से उबाल कर पिएं। सिर्फ 2 दिन के अंदर ही रिजल्ट देखने को मिलेगा।